पॉइंट नंबर 2, जो मल्टीविटामिन के 2-3 फायदे हमारे चिक्स को होते हैं या फिर मुर्गियों को होते हैं, जैसे कि सबसे पहले मल्टीविटामिन कौन सा काम करता है कि जो भी मुर्गी बीमार होती है उसमें एनर्जी की काफी सारा डिफिशियंसी तैयार हुई होती है, तो मल्टीविटामिन उसको एनर्जी प्रोवाइड करता है। मल्टीविटामिन और मिनरल्स देके उसको मजबूती प्रदान करता है। साथ साथ जो कोई भी मुर्गी स्ट्रेस में आई होती है और बहुत सारे कारणों से, इन्वायरमेंटल फ्लक्चुएशन की वजह से या फिर टेम्परेचर के फ्लक्चुएशन की वजह से या फिर बीमारी की वजह से, ऐसे समय में उसको स्ट्रेस से भी बाहर मल्टीविटामिन निकालता है। तो ये दोनों और तीनों भी काम एक नेचुरल प्रोडक्ट हमारा गुड़ भी करता है। ठीक है। पॉइंट नंबर 3 की अगर मैं बात करूं तो गुड़ में जो भी मिनरल और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं वो चिक्स के इम्यून पावर बढ़ाने में मदद करते हैं।